मेरे पास दिखाता हूँ, ये 13 प्रो मैक्स है, बिल्कुल टूट चुका है आगे से। जो इसका गिलास है ना, ये भी टूट गया फ़ोन का। अब मैं इस फ़ोन को रिपेयर करूँगा भाई। ऐसा किसी का फ़ोन टूट जाए ना, आप लोग भेज सकते हो RR फ़ोन सर्विस में भाई। ये देख रहे हो, जो उसकी बैटरी है ना, वो भी फूल गई है पूरी। पूरा फ़ोन की माँ बहन देख रहे हो, इसके अंदर कांच जा रखा है बैटरी के अंदर, पूरे पूरे फ़ोन की माँ बहन हो रखी है भाई। सेंसर पत्ता तक कटा हुआ है। अब इस फ़ोन को मैं बिल्कुल नया कर दूँ। बाकी किसी का फ़ोन ख़राब हो जाए ना सर, आप लोग भेज सकते हो RR फ़ोन सर्विस, नंबर मेरा ये रहा। बाकी बाकी आप लोग फ़ोन भेजो, रिपेयरिंग कराने के लिए बहुत बेस्ट पेमेंट कर दूँगा।